दोस्तों गुड मॉर्निंग। आज है 2 जनवरी और अभी मैंने न्यूज़ में देखा कि कल रात को करीब 1-1:30 बजे यहाँ पे आग लग चुकी है निरसा बाज़ार में। तो लोगों को भी दिखाता हूँ कि कितना भयानक आग लगा है। कल रात को करीब 12-1 बजे लगा है और दमकल की 3 गाड़ियाँ आई हुई थी फ्री फायर ब्रिगेड की, जहाँ जैसे कि यहाँ पे सुनने मिला लोगों से। लेके चलता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कितना नुकसान हुआ है। लाखों का करीब नुकसान हुआ है और 2 जगह ये आग लगा है, एक हटिया मोड़ से थोड़ा सा आगे और एक निरसा चौक में। मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए दोस्तों, यहाँ से आग लगना शुरू हुआ है। कह रहा है कि इस पुल से आग लगा है और यहाँ पे काफ़ी सारे दुकानों को अपने चपेट में ले लिया है। ये देखिए यहाँ पे भी इसकी मुर्गियाँ वगैरह जो है वो तो सही सलामत है, लेकिन यहाँ पे कुछ मुर्गियाँ वगैरह है जो कि जल चुका है। ये देखिए अंडे वगैरह सारा जल चुका है, अंडा वगैरह सारा जल चुका है। पीछे की तरफ भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। इधर भी आप देख सकते हैं कपड़ा दुकान भी ख़त्म हो चुका है पूरी तरह से। ज़्यादा उससे करते हो कैसी कर रही हो? हाँ, नुकसान देखिए। अंदर में इसको और मिल गया। देखिए दुकान सारे साफ़ हो चुका है। यहाँ पे अभी धुआं निकल ही रहा है। ये तो हटिया से थोड़ा सा आगे है इस जगह पे, और एक निरसा चौक के पास भी हुआ है। मैं वहाँ पे भी आपको लेके चलूँगा। पहले यहाँ का जायज़ा देखिए एकदम कैसा है। सोचिए जिसका दुकान था उसके लिए तो नया साल एकदम ख़राब हो चुका है, क्या कहें अब। ये देखिए सब अवशेष पड़े हुए हैं जले हुए के। बस यहीं तक आग लगा है, इसके आगे फैल नहीं पाया आग। और सब प्लास्टिक और बांस का यहाँ पे दुकान था, इस वजह से ज़्यादा नुकसान हुआ है। और जो दुकानें बंद भी थी उधर शटर मैंने आपको दिखाया कि शटर खोलते के साथ ही धुआं निकलते हुए आ रहा है। वो सब दुकान भी जिसका शटर बंद था वो भी जल के अंदर से खाक हो चुका है। लेके चलता हूँ मैं आप लोग को अब बाज़ार के तरफ। कि दोस्तों मैं आ चुका हूँ निरसा चौक और यहाँ पे भी मैं आपको दृश्य दिखाऊँ जलने का। तो ये देखिए ये ट्रांसफार्मर की वजह से जला हुआ है। देखिए ये अभी दुकान लगाने का तैयारी कर रहा है। ये देखिए यहाँ पे दुकानें वगैरह था जो कि साफ़ कर दिया गया पूरी तरह से। ये देखिए दोस्तों वापस आने के क्रम में मैं फिर अभी रुका क्योंकि सीओ साहब आए हुए हैं, वो जायज़ा ले रहे हैं यहाँ का दुकानों का। लोगों का काफ़ी ज़्यादा भीड़ देखने के लिए। तो बताया जा रहा कि इसके अंदर मुर्गा वगैरह था जो कि जिंदा जल चुका है और अंदर में भी जितना मुर्गा वगैरह था जो कि स्टोर हाउस में था सब जल चुका है। देखिए दोस्तों इनका मुर्गा वगैरह जो है ये बच चुका है, लेकिन उस दुकान में कुछ मुर्गा रखा हुआ था जो कि मर चुका है। पीछे का स्टोर में जो मुर्गा था वो सब मर चुका है। पीछे में देखिए यहाँ पे जितना भी मुर्गा था सब जल के खाक हो चुका है। जितना भी मुर्गा था, अंडा था, देखिए मुर्गा वगैरह जितना भी स्टोर में था सब मर चुका है। ये देखिए बोरों में भरा हुआ है मुर्गा वगैरह जो मर चुका है, जल चुका। देखिए धुआं निकल रहा अभी भी।
बहुत भयानक दृश्य दोस्तों, नया साल में पहला दिन इतना बुरा हुआ दृश्य, मतलब बता नहीं सकते आप लोग को। ठीक है दोस्तों, बस अब आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आप लोगों के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।